तुम्हारी शादी हो गई? डायरेक्ट शादी? ये नहीं पूछोगी कि गर्लफ्रेंड है? नहीं, गर्लफ्रेंड नहीं। अब तुम्हारी उम्र शादी की हो गई है। नहीं, मेरी शादी अभी नहीं। क्यों? कोई अच्छी लड़की नहीं मिलती। क्या ढूंढ रहे हो मिस्टर राइटर? ज्यादा कुछ नहीं, बस एक स्वीट सिंपल लड़की जिससे मिलकर दिल करे कि सारी जिंदगी सिर्फ उसके लिए जीऊं। वेरी रोमांटिक। स्टाइल में तो थोड़ी सी कद्दू हो, लेकिन पहली बार मुझे किसने ये बुलाया?